हेलो फ्रेंड्स, टुडे आई विल डिस्कस द न्यू चैप्टर ऑफ केमिस्ट्री ऑफ क्लास 10 व्हिच इज केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन। बिफोर स्टार्टिंग दिस चैप्टर वी डिस्कस अबाउट द रिएक्शन। व्हाट इज रिएक्शन? Reaction is actually a process in which new substances are formed from the old substance and have different properties from the old substance. Means the process in which new substances are formed from old substance or raw material which have different properties, which have different properties. So this is the reaction. Means old substance becoming a new substance, और जो new substance की property होगी वो old substance से different होगी। ऐसे process को हम लोग बोलते हैं reaction। ऐसे process को हम लोग बोलते हैं reaction। यहां पर जो new सब्सटेंस का फॉर्मेशन होगा उसकी जो प्रॉपर्टी होगी वो डिफरेंट होगी फ्रॉम द ओल्ड वंस। जैसे एग्जांपल की हम बात करें, मिल्क से बना कर्ड, तो मिल्क ओल्ड सब्सटेंस या रॉ मटेरियल्स, उस रॉ मटेरियल से बना आपका कर्ड। कर्ड सोर इन टेस्ट, मींस खट्टा है। मींस दे हैव डिफरेंट प्रॉपर्टीज फ्रॉम द मिल्क। सो दिस इज द रिएक्शन। रिएक्शन इज एक्चुअली क्लासिफाइड इनटू टू कैटेगरी। रिएक्शंस को दो कैटेगरी में हम लोग क्लासिफाई कर सकते हैं। फर्स्ट वन इज द फिजिकल रिएक्शन and also chemical reaction. Reaction is also denoted as a change. So that physical reaction or physical change. Chemical reaction or chemical change. What is physical reaction? As you know, matter have three state: solid, liquid and gas. Solid is also converted into liquid, liquid also converted into gas, maybe solid into gas or gas into solid. Means there the state change occur in the physical reaction. Means those reactions in which only change of state takes place, means those reaction in which only state change takes place are called physical reaction. अगर एक example की बात करें, वाटर कन्वर्ट हो रहा है आइस। वाटर सॉलिड लिक्विड है, आइस सॉलिड है। वाटर लिक्विड के फॉर्म में है और आइस सॉलिड के फॉर्म में है। मीन देयर इज चेंज इन स्टेट। सो दिस इज द
physical blood से. एक another example, water convert into water vapor. This is liquid and this is gaseous form. So this is also a physical reaction or physical change. Now, chemical reaction. What is chemical reaction? Means those reaction in which new substance are formed having different properties from the reactant. Those reaction in which new substance are formed from raw materials and have different properties from the raw material. So this is called chemical reaction or chemical change. Example, milk convert into curd. तो milk की property curd से different है या curd की property milk से different है. So this is called chemical reaction. Magnesium को अगर हम burn करें आग में जलाएं, then they form magnesium oxide. This is magnesium. This is oxygen and this is magnesium oxide. तो magnesium oxide एक नया product जिसकी property magnesium से भी different है as well as oxygen. Means magnesium oxide have different properties from magnesium as well as oxygen. So this is a chemical reaction or chemical change. And the substance which also take as a raw material is called reactant. And the new substance is product. Take another example in case of photosynthesis in plant. Photosynthesis in plant. As you know, in case of photosynthesis plant, plant take carbon dioxide and water in presence of sunlight and chlorophyll. They convert into glucose C6H12O6 and also release of oxygen gas. This upward arrow represents the gaseous nature of substance, and oxygen is gas and goes into the environment. So these substances are reactant and these substances are product. Here the glucose have different properties from carbon dioxide as well as water. So this is the concept of chemical reaction. This is reactant and this is product. Carbon dioxide and water is reactants and this is product. Now, अब हम कैसे जाने कि नेचर में केमिकल रिएक्शन हो रहा है कि नहीं? तो उस केमिकल रिएक्शन को पता करने के लिए कुछ ऑब्जर्वेशन है हमारे. उस ऑब्जर्वेशन के जरिए आप पता कर सकते हैं कि नेचर में केमिकल रिएक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा. मींस ऑब्जर्वेशन ऑफ केमिकल रिएक्शन. फर्स्ट है इवोल्यूशन ऑफ गैस. इवोल्यूशन ऑफ गैस, अगर कोई रिएक्शन हो रही है और उसमें गैस इवॉल्व हो रही है, गैस बाहर निकल रही है, तो ये एक
सिंबल होगा, एक रिप्रेजेंटेशन होगा कि वो एक केमिकल रिएक्शन है। जैसे एग्जांपल लें, जैसे जिंक की रिएक्शन अगर हम सल्फ्यूरिक एसिड के साथ करवा दें, जिंक इज रिएक्ट विथ सल्फ्यूरिक एसिड, देन इट कन्वर्ट इंटू जिंक सल्फेट एंड हाइड्रोजन गैस, दिस इज जिंक सल्फेट और दिस इज हाइड्रोजन गैस। तो मतलब यहां पर गैस जो एरो ऊपर लगा हुआ है, इसका मतलब है ये गैस और गैस एनवायरमेंट में एयर में चली गई। तो ये जो हाइड्रोजन गैस है ये इवॉल्व हो रहा है, तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि वास्तव में क्या हो रहा है, एक केमिकल रिएक्शन हो रहा है। अगर हमें इस हाइड्रोजन गैस का डिटेक्शन करना हो, टेस्ट करना हो, कैसे हम करेंगे, मतलब टेस्ट फॉर हाइड्रोजन गैस। अगर इस हाइड्रोजन गैस के पास हम जलती हुई कैंडल लेके आए, तो ये जो हाइड्रोजन गैस है एक विशेष प्रकार के साउंड के साथ बर्न होती है, और वो जो साउंड है वो है पॉप साउंड। मीन्स हाइड्रोजन गैस बर्न विथ अ साउंड नोन एज पॉप साउंड। ये इंडिकेट करेगा कि वो कौन सी गैस निकल रही है, हाइड्रोजन गैस निकल रही है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि हाइड्रोजन गैस को पता करना हो कि किसी रिएक्शन में अगर हाइड्रोजन गैस निकल रही है तो उसके पास एक बर्निंग कैंडल ले आइए और वो एक साउंड के साथ बर्न होगी जिसे हम बोलेंगे पॉप साउंड। तो ये चीजें हैं एवोल्यूशन ऑफ गैस। और बहुत सारे ऑब्जर्वेशन, जैसे सेकेंड ऑब्जर्वेशन फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेट क्या चीज है, कोई भी केमिकल रिएक्शन हो और उसमें चीजें नीचे टेस्ट ट्यूब के नीचे अगर वो सेटल कर जाए तो दैट सब्सटेंस इज कॉल्ड प्रेसिपिटेट। व्हाट इज प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेट आर द सब्सटेंस विच आर सेटल डाउन ड्यूरिंग द केमिकल रिएक्शन। किसी केमिकल रिएक्शन हो रही है किसी टेस्ट ट्यूब में और कोई सब्सटेंस अगर नीचे बैठ जाए, सेटल डाउन कर जाए, तो उस सब्सटेंस को हम लोग बोलते हैं प्रेसिपिटेट। So what is precipitate? Precipitate are a substance during a chemical reaction they are settled down. जैसे एक example है, lab में experiment किया, जैसे potassium iodide की reaction करवा दिया lead nitrate के साथ, that is potassium iodide, इसकी reaction करवा दिया लेड नाइट्रेट के साथ, देन इट फॉर्म पोटेशियम नाइट, देन इट फॉर्म लेड आयोडाइड एंड पोटेशियम नाइट्रेट। दिस लेड आयोडाइड इज सेटल डाउन इन अ टेस्ट ट्यूब and they have color yellow and this is the symbol for precipitation. Down arrow represent the precipitate, upward arrow represent the gas. So this is the downward arrow which represent the substance is settled down. Means agar humne ek test tube liya, us test tube mein potassium iodide hai aur humne isme add kar diya lead nitrate, तो नीचे सेटल डाउन कर जाएगा रिएक्शन होने के बाद लेड आयोडाइड विच इज येलो इन कलर, जो इस बात को इंडिकेट करेगा कि ये हो क्या रहा है, ये केमिकल रिएक्शन हो रहा है, क्योंकि यहां पर प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन हो रहा है, प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन। और बहुत सारे ऑब्जर्वेशन है, जैसे थर्ड ऑब्जर्वेशन है चेंज इन कलर का,
माने केमिकल रिएक्शन में कलर भी चेंज होता है। अगर किसी केमिकल रिएक्शन में कलर चेंज हो किसी सब्सटेंस का, तो भी हम समझ जाएंगे कि वास्तव में वहां पर केमिकल रिएक्शन हो रहा है। एज एन एग्जाम्पल अगर हम ले लें पोटेशियम परमैंगनेट KMnO4, इसका नाम है पोटेशियम परमैंगनेट, जिसका कलर है पर्पल। अगर इसमें हम ऐड कर दें सिट्रिक एसिड, सिट्रिक एसिड फ्रॉम वेयर, फ्रॉम लेमन, नींबू से अगर हम सिट्रिक एसिड ऐड कर दें इसमें, तो धीरे धीरे इसका कलर डिसअपीयर हो जाता है और ये कलरलेस हो जाता है। तो ये भी एक इंडिकेट कर रहा है कि ये वास्तव में हो क्या रहा है, एक केमिकल रिएक्शन हो रहा है, केमिकल रिएक्शन हो रहा है। और बहुत सारे ऑब्जर्वेशन है। नेक्स्ट ऑब्जर्वेशन चेंज इन टेम्परेचर, चेंज इन टेम्परेचर मीन्स अगर कोई रिएक्शन हो और उसमें हीट इवॉल्व हो या हीट एब्जॉर्ब हो, कोई रिएक्शन हो और उसमें अगर हीट लिबरेट हो बाहर निकले, हीट इवॉल्व हो या लिबरेट हो, तो ऐसे रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और ऐसी रिएक्शन जिसमें हीट एब्जॉर्ब हो, जैसे हीट एब्जॉर्ब हो रही है, उस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं इंडोथर्मिक रिएक्शन, इंडोथर्मिक रिएक्शन। जैसे अपने डेली लाइफ में एग्जांपल देखो, अगर आप कभी आटा को नीटिंग करिए, आटा को गूंथिए, तो आपको लगेगा कि आटा हल्का सा गर्म है, तो इससे पता चल रहा है कि वहां पर हीट बाहर निकल रही है। हीट जब बाहर निकल रही है, बताइए आप इंडोथर्मिक रिएक्शन है कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन, तो दैट इज एक्सोथर्मिक रिएक्शन, क्योंकि उसमें हीट बाहर निकल रही है। जब हीट बाहर निकल रही है, इसका मतलब ये हुआ कि वो रिएक्शन क्या है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। हीट एब्जॉर्ब हो, जैसे अगर हम बात करें एक्सोथर्मिक रिएक्शन की, जैसे कैल्शियम ऑक्साइड जिसका नाम है क्विक लाइम, अगर इसको हम वाटर से रिएक्ट करवा दें, तो दे फॉर्म कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड आल्सो रिलीज ऑफ हीट। अगर आप कभी मार्केट से चूना लेके आइए, इसी चूना क्विक लाइम, और उसे आप वाटर में ऐड कर दीजिए, then it releases so much amount of heat, that is exothermic reaction, exothermic reaction. Now endothermic reaction, endothermic reaction, what is endothermic reaction? The fifth observation is the
चेंज इन स्टेट, चेंज इन स्टेट। आप एक कैंडल है आपके पास और आपने उस कैंडल को कैंडल यहां पर वैक्स के फॉर्म में है जो कि यहां पर सॉलिड के फॉर्म में है। जब आप ये बर्न होगा तो ये वैक्स जो है वो मेल्ट हो जाएगी और वो लिक्विड के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी। जैसे आप अगर देखें यहां पर जो वैक्स कैंडल में एक थ्रेड होता है और ये थ्रेड बर्न हो जाएगा और बर्न करने के बाद जलने के बाद जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज करता है, आप देखते होंगे जब कैंडल जलती है तो उसमें से धुआं निकलता है कार्बन डाइऑक्साइड, साथ ही साथ कुछ अमाउंट वाटर का भी निकलता है लेकिन वो पता नहीं चलता क्योंकि वेपर के फॉर्म में उड़ जाता है। साथ ही साथ ये थ्रेड जलने के बाद ही हमें लाइट प्रोवाइड करता है। तो यहां पर दोनों रिएक्शन है, फिजिकल रिएक्शन भी है और केमिकल रिएक्शन भी। क्यों? क्योंकि वैक्स सॉलिड से लिक्विड में बदल रहा है तो इसका मतलब यह हुआ कि दिस इज फिजिकल रिएक्शन। लेकिन ये सारी चीजें केमिकल रिएक्शंस के थ्रू आ रही है। सो दीज आर द कॉमन ऑब्जर्वेशन अकर ड्यूरिंग द केमिकल रिएक्शंस। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, सब्सक्राइब दिस वीडियो एंड लाइक दिस वीडियो, सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।